वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड ब्यूटी लिश। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। आज के समय में हमें पता है कि हर एक आदमी सर्दी बुखार इन जैसी बीमारियों से परेशान है, इसलिए हम सब लोगों को इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक शक्ति वाले खाद्य पदार्थ ज्यादा से ज्यादा खाने चाहिए, जो कि हमें सर्दी बुखार जैसी बीमारियों से राहत दिलाने में मदद करते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं कि आयुर्वेदिक काढ़ा कैसे बनाते हैं, जो कि हमारी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग करता है। और हाँ, मैं वीडियो में एक बोनस टिप देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो पूरी देखिएगा। तो आइए हम देखते हैं आयुर्वेदिक काढ़ा बनाने में हमें किन किन चीजों की जरूरत होती है। हमें तुलसी यानी कि बेसिल, दालचीनी यानी सिनेमन, लौंग यानी क्लोव्स, काली मिर्च, हल्दी, शहद, अदरक और नींबू, इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी। तो आइए अब हम देखते हैं कि आयुर्वेदिक काढ़ा बनाने के लिए सब चीजें किन मात्रा में लेने और उनके क्या क्या फायदे होते हैं। हमें तुलसी के 4 से 5 पत्ते लेने हैं, जिसका फायदा आपकी सर्दी बुखार ठीक करने में होता है। फिर हमें 6 से 7 काली मिर्च लेनी है, जो कि हमारी वात और कफ को नष्ट करती है, हमारी भूख बढ़ाती है, भोजन के पचन में मदद करती है। फिर हमें 1 से 2 लौंग लेने हैं, जो कि गले की खराश से राहत दिलाने में फायदेमंद होती है। फिर हमें ऐसे दालचीनी के छोटे छोटे 2 से 3 टुकड़े लेने हैं, जो कि हमारा ब्लड एंड शुगर लेवल कंट्रोल करने के लिए, अच्छी नींद के लिए, खूबसूरत बालों और त्वचा के लिए, मजबूत हड्डियों के लिए फायदेमंद होती है। फिर हमें आधा से 1 चम्मच हल्दी लेनी है, जिसकी वजह से डायबिटीज कंट्रोल में रखना, खून साफ रखना, ऐसे बहुत से फायदे होते हैं। और आखिर में हमें 1 से 2 चम्मच शहद लेना है, जो कि आपके काढ़े में थोड़ा सा मिठास लाएगा। इन सब चीजों की मात्रा मैंने 2 कप काढ़े के हिसाब से लिया है। आपका जितना काढ़ा होगा उस हिसाब से आप उन चीजों की मात्रा लीजिए। तो आइए अब हम देखेंगे आयुर्वेदिक काढ़ा कैसे बनाते हैं। पहले हमें इन सभी सूखे मसालों को इकट्ठा करना है और इन्हें अच्छे से ब्लेंड यानी कि कूटना है। फिर हमें एक बर्तन में 3 कप पानी लेना है, मतलब 1 कप पानी हमें ज्यादा लेना है, ताकि उबालने से हमारा काढ़ा 2 कप हो जाएगा और सभी चीजों और मसालों के गुण और विशेषताएं इस काढ़े में उतरेंगी। फिर हमें इसे हाई फ्लेम से लो फ्लेम करना है और 1 इंच अदरक मिलाना है। फिर इसे 12 से 15 मिनट बॉईल करना है, यानी कि उबालना है। उबालने के बाद गैस बंद करके इसे दूसरे बर्तन में या ग्लास में छान के लीजिए और फिर 1 से 2 चम्मच शहद मिलाइए, जितना कि आपको मिठास चाहिए, और फिर एकदम थोड़ा सा नींबू मिक्स कीजिए और ये हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा तैयार हो गया। और हाँ, आज की बोनस टिप ये है कि आपको दालचीनी और लौंग ज्यादा नहीं लेना है, क्योंकि उसके वजह से आपके पेट में जलन हो सकती है और बॉडी में गर्मी भी हो सकती है। तो आप ये ध्यान में रखिएगा कि काढ़ा 1 या 2 ही बार लीजिएगा और उससे ज्यादा नहीं लीजिएगा। इसका अधिक से अधिक बेनिफिट या फायदा होने के लिए इसे अर्ली मॉर्निंग यानी सुबह सुबह खाली पेट लीजिए, वरना आप इसे इवनिंग में भी ले सकते हो। नीचे कमेंट में जरूर लिखना कि आपका काढ़ा कैसा बना और आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। थैंक यू।